आइए अब मैं एक ऐसे शायर को मधु कर रहा हूं जो इस दाइश से तमाम शायर को मधु कर रहे हैं, क्योंकि नाज़िम मुशायरा बहुत अच्छा शेर कहते हैं, बहुत उमदा शेर कहते हैं। मैं दरख्वास्त करूंगा जनाब हिलाल बदायूनी साहब से कि वो अपने कलाम से नवाजे। हाजिर करता हूं कि उससे बिछड़ के ऐसे मेरा दिल उदास है, उससे बिछड़ के ऐसे मेरा दिल उदास है जैसे बिछड़ के मौज से साहिल उदास है। क्या कहने भाई, वाह वाह वाह। उससे बिछड़ के ऐसे मेरा दिल उदास है जैसे बिछड़ के मौज से साहिल उदास है, और मैं कर रहा हूं इसलिए हंसने की कोशिशें, मुझको उदास देख के महफिल उदास है। क्या बात है, मैं कर रहा हूं इसलिए हंसने की कोशिशें, मुझको उदास देख के महफिल उदास है। यहीं से मेरे साथ शरीक हो जाइए मोहतरमा आना साहिब, अफजल साहिब और दीगर शोरा शम साहिब, ये तमाम शोरा को शरीक करता हूँ, हाजिर करता हूँ कि कुर्बतों में तो कुर्बतें ही रही, ये कुछ ऐसा साथ आप तक पहुंचाता हूं उमी भाई, देखिएगा। कुर्बतों में तो कुर्बतें ही रही, फासलों में भी फासले न हुए। क्या बात है भाई, कुर्बतों में तो कुर्बतें ही रही, फासलों में भी फासले न हुए, तेरा होकर तेरा होना भी कैसा होना था, तेरे होकर भी हम तेरे न हुए। क्या बात है, तेरा होना भी कैसा होना था, तेरे होकर भी हम तेरे न हुए। तेरे फिराक से बेचैन जब भी होता हूँ, तेरे फिराक से बेचैन जब भी होता हूँ, तुझे ख्याल में लाकर सुकून मिलता है, और अजीब लुत्फ मोहब्बत के आंसुओं में है, कभी कभी तो बहाकर सुकून मिलता है। अजीब लुत्फ मोहब्बत के आंसुओं में है, अजीब लुत्फ मोहब्बत के आंसुओं में है, कभी कभी तो बहाकर सुकून मिलता है। जबान के शेर अफजल भाई, अन्ना साहब का शेर देखे थोड़े से ऐसा साथ, के अगर ये भूल है होने दो भूल हो जाए, अगर ये भूल है होने दो भूल हो जाए, मैं उसको और वो मुझको कबूल हो जाए। अगर ये भूल है होने दो भूल हो जाए, मैं उसको और वो मुझको कबूल हो जाए। मेरी पसंद का ये शेर आप लोगों के काम आए तो उसी लुत्फ के साथ सुनिए। मैं उसको और वो मुझको कबूल हो जाए, और उसे मनाना बहुत सख्त काम है, लेकिन उसे मनाना बहुत सख्त काम है, लेकिन वो मान जाए तो मेहनत वसूल हो जाए। उसे मनाना बहुत सख्त काम है, लेकिन उसे मनाना बहुत सख्त काम है, लेकिन वो मान जाए तो मेहनत वसूल हो जाए। और हमारे जख्म से माना लहू टपकता है, यही तवज्जो चाहता हूं थोड़ी सी डाइस की शामिल रहे, कि हमारे जख्म से माना लहू टपकता है, अगर वो और कुरेदे तो फूल हो जाए। हमारे जख्म से माना लहू टपकता है। दोस्तों ये मादरी जबान में कोई मुझे दाद ना दे, ना मुझे ये एहसास हो कि यहाँ का कोई भी शख्स पहले चौकीदारी का काम करता था। बहरहाल खूबसूरती से आपसे सुना। अब ये कुछ मेरे नौजवान हैं मेरे वतन के, कुछ अलग मिजाज के जदीदियत के अशआर पेश करता हूँ, तवज्जो चाहता हूँ। एक बार आपने जहाँ मेरी मेहनतें तस्लीम की, अपनी तालियों से मुझे इजाजत दीजिए कि वाकई आपको लुत्फ आ रहा है। मैं शेर हाजिर करता हूँ अफजल भाई, जो आपका आपके मिजाज का कता तारिक भाई, शेर हाजिर करता हूं कि उसके दिल में मेरी ही यादें हैं, उसके दिल में मेरी ही यादें हैं, चाहे दुनिया से मिलता जुलता है। क्या बात है, उसके दिल में मेरी ही यादें हैं, चाहे दुनिया से मिलता जुलता है, उसके मोबाइल का तो पैटर्न भी आज भी एच से ही खुलता है। क्या बात है, उसके दिल में मेरी ही यादें हैं, चाहे दुनिया से मिलता जुलता है, उसके मोबाइल का तो पैटर्न भी आज भी एच से ही खुलता है। और ये शेर जो मेरे नौजवान दोस्तों ने मेरी जगह जगह पजीराई फरमाई, हाजिर करता हूँ शम साहिब काबिले सद एहतराम शख्सियत और अना साहिबा के, हाजिर करता हूँ कि
कई दिन से वो ऑनलाइन नहीं है। शरीक हो जाइएगा मेरे साथ, आपके व्हाट्सएप के काम आए ये शेर। उसके बाद दो चार शेर सिर्फ तरन्नुम से पेश करूंगा और आपकी जहमतें तमाम। इस पर चाहता ही हूं कि मुतवज्जो होकर सुन लीजिए नशार को कि कई दिन से वो ऑनलाइन नहीं है, कई दिन से वो ऑनलाइन नहीं है, तबीयत मेरी यूं भी फाइन नहीं है। कई दिन से वो ऑनलाइन नहीं है, तबीयत मेरी यूं भी फाइन नहीं है। अमीर साहब शेर सुने कि मुझे याद रखे न रखे वो जाने, मुझे याद रखे न रखे वो जाने, कोई एग्रीमेंट साइन नहीं है। मुझे याद रखे न रखे वो जाने, कोई एग्रीमेंट साइन नहीं है। और जुदाई में रंगत तेरी भी है डाउन, जुदाई में रंगत तेरी भी है डाउन, मेरी जिंदगी में भी शाइन नहीं है। जुदाई में रंगत तेरी भी है डाउन, मेरी जिंदगी में भी शाइन नहीं है। और ये एक और नया काफिया दोस्तों कि मैं लौट आऊंगा फिर तेरी जिंदगी में, मैं लौट आऊंगा फिर तेरी जिंदगी में, ब्रेकअप हुआ है रिजाइन नहीं है। मैं लौट आऊंगा फिर तेरी जिंदगी में, ब्रेकअप हुआ है रिजाइन नहीं है। हुजूर आप क्यों शौक से पी रहे हो, हुजूर आप क्यों शौक से पी रहे हो, गरीबों का खून है ये वाइन नहीं है। हुजूर आप क्यों शौक से पी रहे हो, गरीबों का खून है ये वाइन नहीं है। बड़ी मोहब्बतों से आपने नवाजा, तीन चार शेर तरन्नुम से आपकी जहमत तमाम। मेरी हौसला अफजाई के लिए एक बार मुझे यहां से इजाजत दे दें, हाजिर करता हूं एक मतला एक शेर हाजिर करता हूं। गमे फिराक का मंजर भी दर्द देता है। क्या बात है बाबा। गमे फिराक का मंजर भी दर्द देता है। मिसले सानी तो चाहता हूं। गमे फिराक का मंजर भी दर्द देता है, तेरे बगैर तो बिस्तर भी दर्द देता है, तेरे बगैर तो बिस्तर भी दर्द देता है। गमे फिराक का मंजर भी दर्द देता है, तेरे बगैर तो बिस्तर भी दर्द देता है। और दोस्तों ये नौजवानान के जज्बात की तर्जुमानी हुई। एक शेर निस्वानी एहसासात की तर्जुमानी करते हुए मोहतरमा शगुफ्ता यास्मीन साहिबा, मोहतरमा राशिदा बाकी हया साहिबा, ये मोतबर शायरात हैं। इन शायरात के हवाले से आप लोगों तक पहुंचाता हूं ये शेर, हाजिर करता हूं। भरी जवानी में जिसका सुहाग उजड़ जाए। अफजल भाई मैं नजर नहीं कर रहा, आपके हवाले से ऐसा था तक पहुंचा था। सुनिए दोस्तों। भरी जवानी में जिसका सुहाग उजड़ जाए, उसे रखा हुआ जेवर भी दर्द देता है, उसे रखा हुआ जेवर भी दर्द देता है। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों, किसी और मौके पर और आपकी गुफ्तगू होगी। मेरे बाद अभी जनाब अच्छा दो तीन शेर, अच्छा आपकी मोहब्बतें तो अपनी तालियों से बताइए, मैं सुना देता हूँ दो तीन शेर और। सिर्फ तीन शेर आपने जो मुझे हुक्म दिया है मैं हाजिर करता हूँ, मतला अपने तखल्लुस का इस्तेमाल करते हुए। अच्छा हाजिर करता हूं मतलब जी सुनिए दोस्तों। मुझे ये फख्र है तुमको ख्याल रहता है,
मुझे ये फख्र है तुमको ख्याल रहता है, मुझे ये फख्र है तुमको ख्याल रहता है, तुम्हारे जहन में कोई हिलाल रहता है, तुम्हारे जहन में कोई हिलाल रहता है। और शेर सुने दोस्तों, ये आपके मतलब का शेर कि फकत मुझे ही नहीं गम जुदाई का उसकी, फकत मुझे ही नहीं गम जुदाई का उसकी, बिछड़ के उसको भी शायद मलाल रहता है, बिछड़ के उसको भी शायद मलाल रहता है। और ये उस्ताद एक शेर सुन रहे हैं, आप एक शेर बैठ के आप बोलो जी जी। और ये शेर मैं बतौर खास मेरी अच्छी दोस्त है मोहतरमा सभा साहिबा, उनकी नजर करता हूँ, ये शेर तवज्जो चाहता हूँ आपकी जी। बिछड़ के उसको भी शायद मलाल रहता है। और शेर सुनिए दोस्तों कि ये सब हमारी मोहब्बत का एक सदका है, ये सब हमारी मोहब्बत का एक सदका है, जो तुझ पे आज भी हुस्नो जमाल रहता है, जो तुझ पे आज भी हुस्नो जमाल रहता है। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों, आपकी जहमतें तमाम हुई।